सर्दियां शुरू हो गई हैं दोस्तों, और जब भी गर्मियों से सर्दियों का मौसम आता है ना दोस्तों, तो जो सर्दी खांसी जुकाम की समस्या है ये बहुत ही ज्यादा बढ़ जाती है। आज जो मैं नुस्खा बताऊंगी ना, इस नुस्खे से ना तो आपको पेट में गर्मी होने वाली है, जैसे हम गरम गरम काढ़ा वगैरह पीते हैं उससे गैस एसिडिटी की समस्या ज्यादा हो जाती है, पेट में गर्मी बढ़ जाती है, खांसी जुकाम ठीक हो जाएंगे, लेकिन बाकी की समस्या किसी किसी को बहुत ज्यादा परेशान करती है। तो आज मैं आपके साथ ऐसा नुस्खा शेयर कर रही हूँ जिसको पीने से आपका पेट भी ठीक रहेगा, इम्यूनिटी मजबूत होगी और सर्दी खांसी में आपको तुरंत ही आराम मिलेगा। इस काढ़े को सभी ले सकते हैं, बच्चे हो या बड़े हो, क्योंकि ये गर्म नहीं करता है। बिल्कुल आसानी से बनने वाला बहुत ही ज्यादा यूजफुल काढ़ा है दोस्तों, और पुराने जमाने में इसको बहुत ज्यादा अपनाया जाता था। जैसे हमारी दादी नानी होती थी, वो इनका उपयोग बहुत ही ज्यादा करती थी। आज का जो नुस्खा है ना दोस्तों, हम बनाएंगे इसे धनिया पत्ती के साथ में। धनिया पत्ती में विटामिन ए और सी भरपूर मात्रा में होता है, और ये हमारे शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, हमारी इम्यूनिटी को मजबूत करता है, जिससे इसका इस तरीके से इस्तेमाल करके अगर आप सेवन करते हैं ना, तो आपको भयंकर से भयंकर खांसी सर्दी जुकाम में तुरंत ही लाभ मिलेगा। बिल्कुल कम मेहनत और एकदम ही कम पैसों में बनने वाली ये रेमेडी है दोस्तों, आप अपना कर देखना, आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। अगर सर्दी खांसी जुकाम और पेट की गर्मी से आप परेशान हैं तो इससे पेट भी एकदम ठीक रहता है। तो ये हमने धनिया पत्ती ले ली है। आपको एक बार में ढेर सारा धनिया नहीं लेना है, आपको थोड़ा सा मुट्ठी भर छटा हुआ धनिया ले लेना है दोस्तों। एक तो इस रेमेडी से आपको सर्दी खांसी जुकाम में बहुत ज्यादा लाभ मिलेगा दोस्तों, साथ ही साथ आपका शरीर बहुत ही ज्यादा थका हुआ है या फिर आप ज्यादा थकान या कमजोरी महसूस कर रहे हैं ना, तो इस तरीके से अगर आप इसका इस्तेमाल एक बार कर लेंगे ना, तो आपको तुरंत ही एनर्जी महसूस होगी अपने शरीर में, एकदम ही स्फूर्ति सी महसूस होगी, और आपके थके हुए दिमाग को भी ये एकदम ही तनाव मुक्त कर देता है दोस्तों। बेहद ही लाभकारी है। जैसे ही ये आंखों के लिए भी बहुत ज्यादा फायदेमंद होता है, आंख कमजोर है, आई साइट वीक है, और साथ के साथ ये आपके शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को भी कंट्रोल करता है, साथ डायबिटीज और शुगर के लिए भी ये बहुत ही ज्यादा उपयोगी माना जाता है दोस्तों। और धनिया जो होता है ना, वो थायराइड में तो इतना ज्यादा फायदा करता है, चाहे आप सूखा धनिया का इस्तेमाल करो और चाहे आप हरा धनिया का, दोनों ही थायराइड के लिए भी रामबाण है दोस्तों। तो जिनको ये समस्याएं हैं ना, वो भी इसका उपयोग बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे मुट्ठी भर छांटकर हरा धनिया ले लिया है। अब इसको हमें धोकर बिल्कुल अच्छे से साफ कर लेना है, 4-5 पानी से बिल्कुल अच्छे से धोएंगे उसको, उसके बाद में हम इसका इस्तेमाल करेंगे। तो हम धनिया पत्ती को भी धो लेंगे और इसके साथ साथ इसको बनाने के लिए भी रख देते हैं। तो यहाँ पे मैंने गैस के ऊपर एक पतीला रख लिया है और इसमें हम डालेंगे यहाँ पे पानी दोस्तों। तो इसका सेवन हमें जैसे 1 कप चाय लेते हैं ना, उसी तरह से करना है। वैसे आप इसे ज्यादा भी ले सकते हो, क्योंकि इससे कोई नुकसान नहीं है आपका, ये हर तरह से आपको फायदा देने वाला है। लेकिन एक बार में मैं आपको सजेस्ट करूंगी, शुरुआत आप 1 कप से करें। आपकी जो सर्दी खांसी है ना, 2-3 बार में ही पूरी तरह से निकल जाएगी दोस्तों, बिल्कुल आराम हो जाएगा आपको। मैंने 1 गिलास के जितना पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। जब पानी गर्म हो जाएगा ना, तो जो धनिया पत्ती है ना, उसको साफ करके धो के अच्छे से और काट के इसके अंदर डालेंगे हम। 1 मुट्ठी के जितनी यहाँ पे आपको 1 गिलास पानी में धनिया पत्ती का इस्तेमाल करना है। इसके बाद में हमें इसके अंदर क्या करना है, बिल्कुल छोटा सा अदरक का टुकड़ा, एकदम छोटा सा लेना है, बड़ा नहीं लेना है। यहाँ पे बिल्कुल छोटा सा अदरक का टुकड़ा आप ले लें, उसको ग्रेट करके इसके अंदर डालें, तो इसका अर्क बिल्कुल अच्छे से निकल आएगा। बस दोनों को यहाँ पे डालने के बाद में आपको इसके अंदर बॉईल आने देना है। जैसे ही आपको लगेगा इसमें इस तरह का बॉईल आ गया है, आप गैस का फ्लेम कम कर दें और इसको आप कम से कम 5 से 6 मिनट तक धीमी आंच पर अच्छे से बॉईल होने दें, जिससे कि जो अदरक डाली है, धनिया डाला है, इनका पूरा अर्क, फ्लेवर, आरोमा इसके अंदर आ जाए और आपको पूरी तरह से ये फायदा करे। इस नुस्खे को बनाने के लिए दोस्तों आपको सिर्फ 2 रुपए का खर्चा करना है और 5-7 मिनट लगानी है। आपका बिल्कुल ही यूजफुल फायदेमंद सा नुस्खा ये बनकर तैयार हो जाएगा। आप जब इसको 5-7 मिनट उबाल लेना, तो आपको ये तुरंत ही छान कर पीना है, आपको ठंडा होने के लिए नहीं रखना है। जैसे आप चाय वगैरह पीते हैं ना, उसी तरह से इसका सेवन करना है आपको। तो अब हम इसको तुरंत ही छान लेते हैं यहाँ पे बिना देरी किए हुए। ये जो नुस्खा जो तैयार होता है ना, ये इस तरह का होता है दोस्तों। आपको कैसी भी भयंकर सर्दी खांसी जुकाम हो, तुरंत आपको फायदा देगा और पेट में बिल्कुल भी गर्मी नहीं होगी। आपका पेट भी एकदम ठीक रहेगा, ना गैस की समस्या, ना एसिडिटी की समस्या,
और बाकी की भी जो समस्याएं होंगी ना पेट में, बिल्कुल आराम हो जाता है इससे, सर्दी खांसी जुकाम के साथ साथ में। अब इसमें डालेंगे यहाँ पे आधा नींबू का रस। आधा नींबू का रस काफी रहेगा इसके अंदर। नींबू जो है आपकी सर्दी खांसी जुकाम तो ठीक करेगा ही दोस्तों, दूसरा इसका जो टेस्ट होता है वो भी इससे अच्छा हो जाता है। अगर आप मीठे के शौकीन है ना तो यहाँ पे चम्मच भरकर शहद भी आप इसमें ऐड कर सकते हो, लेकिन अगर आप इसको इस तरह से फीका पी सकते हैं ना तो ऐसे ही पी लें, बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है, आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा इससे। लेकिन अगर पीने में आपको नहीं भाए तो आप इसमें शहद ऐड कर सकते हो। शहद भी आपकी सर्दी खांसी जुकाम के लिए बेहद ही अच्छा माना जाता है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का बहुत ही यूजफुल सा नुस्खा। आप इस रेमेडी को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना ताकि सभी को इसका फायदा मिल सके। आपको अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक जरूर कर देना, और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। कमेंट करके जरूर बताना आज का नुस्खा आपको कैसा लगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।